मेरा नाम है कृष्णा पंकज नरम और आज आप देखेंगे फटाफट टिप्स में होम रेमेडी सर्दी और खांसी के लिए। स्पेशली सीज़न बदलती हो, आपके बच्चे या घर पे जो बड़े हों उनको होता हो, तो इनके लिए बहुत असरकार वेरी हेल्पफुल होम रेमेडी हो सकती है। लीजिए आधी चम्मच अजवाइन पाउडर, 10 ताज़े पत्ते तुलसी के, 1 टुकड़ा अदरक का और गुड़ यानी जैगरी डालिए स्वाद अनुसार। इन सब को मिलाकर 1 ग्लास पानी में डालिए और बॉईल कीजिए। अबाउट 2 से 5 मिनट बॉईल हो गया तो इनके तत्व पानी में घुल जाएंगे। उसके बाद फिल्टर करके 1 कप में पीना शुरू कीजिए। दर्शकों, पुराने दर्द से मुक्ति पाने के लिए डॉक्टर स्मिता जी और आयुष शक्ति के वैद्य से जरूर मिलिए। आप फोन या वीडियो कंसल्टेशन के द्वारा भी डॉक्टर से बात कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए ईमेल आईडी और नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।